العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم لما فرغ المصنف عن بيان الخاص بأحكامه وأقسامه شرع في بيان العام فقال: وأما العام فما يتناول أفرادا متفقة الحدود على سبيل الشمول، أما العام فما يتناول أفرادا متفقة الحدود على سبيل الشمول، فكلمة ما عبارة عن لفظ موضوع، لأن العموم لا يجري في المعاني، والعام من أقسام وجوه النظم وضعا كالخاص، وبقوله يتناول أفرادا خرج الخاص، أما خاص العين فظاهر، وأما خاص الجنس والنوع فلأنه يتناول مفهوما كليا أو فردا واحدا يحتمل الصدق على كثيرين، وليس هو بموضوع للأفراد بنفسه. وكذا خرج أسماء العدد لأنه يتناول الأجزاء دون الأفراد، وكذا يخرج به المشترك لأنه يتناول معان لا فردا. ثم قوله متفقة الحدود على سبيل الشمول لبيان تحقيق ماهية العام لا للاحتراز، وقيل متفقة الحدود احتراز عن المشترك لأنه يتناول أفرادا مختلفة الحدود على سبيل الشمول، احتراز عن النكرة المنفية فإنهما تتناول الأفراد على سبيل البدلية دون الشمول، وإنما اكتفى المصنف بالتناول دون الاستغراق اتباعا لفخر الإسلام، فإنه لا يشترط عنده في العام الاستغراق لجميع الأفراد، فالجمع المعرف والمنكر كله عام، وعند صاحب التوضيح يشترط في العام الاستغراق، فيكون الجمع المنكر واسطة بين العام والخاص. پھر جب مصنف رحمۃ اللہ علیہ خاص کے احکام اقسام، خاص کے اس کے احکام اقسام کے ساتھ بیان سے فارغ ہو گئے، تو عام کے بیان میں لگ گئے. چنانچہ فرمایا کہ عام وہ لفظ ہے جو بر سبیل شمول، علی سبیل الشمول، ایسے افراد کو شامل ہو جن کی حدود متفق ہو. چنانچہ کلمہ ما سے مراد لفظ موضوع ہے، کیونکہ عموم معانی میں جاری نہیں ہوتا، اور عام وضع کے اعتبار سے خاص کی طرح اقسام لفظ میں سے ہے، اور ماتن کے قول یتناول افرادن سے خاص نکل گیا. خاص العین کا نکلنا تو ظاہر ہے، اور رہا خاص الجنس اور خاص النوع، تو وہ اس لیے کہ یہ دونوں مفہوم کلی یا ایسے ایک فرد کو شامل ہوتے ہیں جو افراد کثیرہ پر صادق آنے کا احتمال رکھیں، اور خاص الجنس اور خاص النوع بذاتی ہی افراد کے لیے موضوع نہیں ہیں. اسی طرح اسماء عدد نکل گئے، کیونکہ عدد اجزاء کو شامل ہوتا ہے نہ کہ افراد کو، اور اسی طرح اس تعریف سے مشترک نکل جائے گا، اس لیے کہ مشترک معانی کو شامل ہوتا ہے نہ کہ افراد کو. پھر مصنف رحمۃ اللہ علیہ کا قول متفقۃ الحدود علی سبیل الشمول ماہیت عام کی تحقیق بیان کرنے کے لیے ہے، نہ کہ احتراز کے لیے. اور کہا گیا کہ متفقۃ الحدود مشترک سے احتراز ہے، اس لیے کہ مشترک مختلفۃ الحدود افراد کو شامل ہوتا ہے.
फिर मुसन्निफ़ का कौल मुत्तफ़िक़तुल हुदूद अला सबीलुश शुमूल माहियत आम की तहकीक बयान करने के लिए है, ना कि एतराज़ के लिए। और कहा गया कि मुत्तफ़िक़तुल हुदूद मुश्तरक से एतराज़ है, इसलिए कि मुश्तरक मुख्तलिफ़तुल हुदूद अफराद को शामिल होता है, और अला सबीलुश शुमूल नकिरे मनफिया से एतराज़ है, इसलिए कि नकिरे मनफिया अला सबीलुल बदलियत अफराद को शामिल होता है, ना कि अला सबीलुश शुमूल। और मुसन्निफ़ ने तनावुल पर इक्तफा किया और इस्तिग़राक का लफ्ज़ नहीं ज़िक्र किया फ़ख्रुल इस्लाम का इत्तबा करते हुए, क्योंकि फ़ख्रुल इस्लाम के नज़दीक आम में तमाम अफराद के लिए इस्तिग़राक शर्त नहीं है। बस जमा मुअर्रफ़ और जमा मुनक्कर सब आम हैं, और साहिब तौज़ीह के नज़दीक आम में इस्तिग़राक शर्त है, लिहाजा जमा मुनक्कर आम और ख़ास के दरमियान वास्ता होगा। शारह रहमतुल्लाही अलैह कहते हैं कि जब मुसन्निफ़ ख़ास की तारीफ़, उसके अहकाम और अक्साम के बयान से फ़ारिग हो गए, तो अब आम का बयान शुरू फरमा रहे हैं। चुनांचे फरमाया कि आम वो लफ्ज़ है जो आला सबीली शुमूल मुत्तफ़िक़तुल हुदूद अफराद को शामिल होता है। ये ख्याल रहे कि तारीफ़ में अफराद मुत्तफ़िक़तुल हुदूद से माहियत और हकीकत में अफराद का मुत्तफ़िक़ होना मुराद नहीं है। तारीफ़ में अफराद मुत्तफ़िक़तुल हुदूद से माहियत और हकीकत में अफराद का मुत्तफ़िक़ होना मुराद नहीं है, बल्कि अफराद मुत्तफ़िक़तुल हुदूद से मुराद वो अफराद है जो माने कुल्ली और मफहूमे कुल्ली यानी लफ्ज़ के मदलूल के सिद्क में मुत्तफ़िक़ हो, यानी लफ्ज़ आम का मदलूल तमाम अफराद पर यकसां सादिक आता हो। लफ्ज़ आम का मदलूल तमाम अफराद पर यकसां सादिक आता हो। साहिब नूरुल अनवार कहते हैं कि मतन में कलीमे माँ से लफ्ज़ मौज़ू मुराद है, क्योंकि मानी के अंदर उमूम जारी नहीं होता है। यानी मानी उमूम के साथ न हकीकतन मुत्तसिफ़ होते हैं और न मजाजन, और जब माना उमूम के साथ किसी तरह मुत्तसिफ़ नहीं होता तो माना आम न होगा बल्कि लफ्ज़ आम होगा, और जब आम माना नहीं होता बल्कि लफ्ज़ आम होता है तो तारीफ़ आम में कलीमे माँ से मुराद लफ्ज़ होगा, न कि माना। बाज़ हज़रात ने कहा कि मानी उमूम के साथ मजाजन मुत्तसिफ़ होते हैं, और बाज़ ने कहा कि मानी उमूम के साथ हकीकतन मुत्तसिफ़ होते हैं, जैसा कि लफ्ज़ हकीकतन उमूम के साथ मुत्तसिफ़ होता है। बस इन दोनों अकवाल की बिना पर कलीमे माँ से मुराद लफ्ज़ न होगा बल्कि शय होगा, यानी आम वो शय है, और ये इसलिए कि शय लफ्ज़ और माना दोनों को शामिल है, लिहाजा आम की तारीफ़ में लफ्ज़ और माना दोनों को शरीक करने के लिए इन दोनों अकवाल की बिना पर कलीमे माँ से मुराद शय होगा। मिन अक्सामी वजूह में इजाफत बयान के लिए है, क्योंकि वजूह से मुराद भी अक्साम हैं। हासिल ये कि जिस तरह ख़ास वज़ा के एतबार से लफ्ज़ की किस्म है, इसी तरह आम भी वज़ा के एतबार से लफ्ज़ की किस्म है। शारे ने फवाइद क़ुयूद बयान करते हुए फरमाया कि मातिन के कौल यतनावलु अफरादन की क़ैद के ज़रिए आम की तारीफ़ से ख़ास निकल गया है, और इसी ख़ास के कबील से मसना है, क्योंकि मसना दो फ़र्दों को शामिल होता है, ना कि अफराद को। तस्निया साहिब नूरुल अनवार कहते हैं ख़ासुल ऐन का निकलना तो ज़ाहिर है, इसलिए कि ख़ासुल ऐन फ़र्द वाहिद और शख्स वाहिद का नाम है, और ख़ासुल जिन्स और ख़ासुल नौ इसलिए निकल जाते हैं कि जिन्स के बारे में बाज़ हज़रात का मज़हब तो ये है कि जिन्स मफहूम कुल्ली और माने कुल्ली के लिए वज़ा किया गया है, और बाज़ हज़रात का मज़हब ये है कि फ़र्द मुंतशिर के लिए मौजू होता है।
बाज़ हज़रात का मज़हब ये है कि फ़र्द मुंतशिर के लिए मौज़ू होता है, यानी ऐसे एक फ़र्द के लिए मौज़ू होता है जिसका इतलाक़ हर हर फ़र्द पर हो सकता है और कसीर पर सिद्क़ का एहतमाल भी हो सकता है, और नौ मफ़हूम कुल्ली और माने कुल्ली के लिए मौज़ू होता है। अलहासिल ख़ासुल जिन्स और ख़ासुल नौ मफ़हूम कुल्ली के लिए मौज़ू हो या फ़र्द मुंतशिर के लिए मौज़ू हो, दोनों सूरतों में अफराद के लिए मौज़ू नहीं हैं, और जब अफराद के लिए मौज़ू नहीं हैं तो ये दोनों आम ना होंगे, क्योंकि आम के लिए अफराद को शामिल होना ज़रूरी है। शारे कहते हैं यतनावलु अफरादन की क़ैद के ज़रिए अस्माए अदद सलासा अरबा वग़ैरह भी खारिज हो जाते हैं, क्योंकि अदद अज्ज़ा को शामिल होते हैं ना कि अफराद को, और अज्ज़ा और अफराद के दरमियान फ़र्क ये है कि अज्ज़ा कुल के टुकड़े से होते हैं और कुल इन अज्ज़ा से मुरक्कब होता है, और कुल अपने अज्ज़ा पर महमूल नहीं होता है। चुनांचे यदु ज़ैदिन ज़ैदुन ज़ैद का हाथ ज़ैद है नहीं कहा जा सकता है, और रहे अफराद तो वो कुल्ली के मिसदाक होते हैं और कुल्ली उनसे मुरक्कब नहीं होते, और कुल्ली अपने अफराद पर महमूल होती है। चुनांचे ज़ैदुन इंसानुन ज़ैद इंसान है कहा जा सकता है। बहरहाल जब अदद अज्ज़ा को शामिल होता है और अफराद को शामिल नहीं होता, और अज्ज़ा और अफराद के दरमियान फ़र्क है, तो अदद आम ना होगा, क्योंकि आम के लिए अफराद को शामिल होना ज़रूरी है। शारह रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि यतनावलु अफरादन की क़ैद के ज़रिए आम की तारीफ़ से मुश्तरक भी निकल जाएगा, इसलिए कि मुश्तरक मानी को शामिल होता है और अफराद को शामिल नहीं होता, हालांकि आम के लिए अफराद को शामिल होना ज़रूरी है। मुल्ला जीवन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब यह तनावलु अफरादन की क़ैद के ज़रिए ख़ास अस्माए अदद और मुश्तरक सब निकल गए तो मुसन्निफ़ का कौल मुत्तफ़िक़तुल हुदूद अला सबीलुश शुमूल माहियत आम की तहक़ीक बयान करने के लिए होगा, और किसी को आम की तारीफ़ से खारिज करने के लिए ना होगा। लेकिन बाज़ लोगों ने कहा कि मुत्तफ़िक़तुल हुदूद की क़ैद के ज़रिए आम की तारीफ़ से मुश्तरक को ख़ारिज किया गया है, इसलिए कि मुश्तरक मुख्तलिफ़तुल हुदूद अफराद को शामिल होता है, और आम के लिए ज़रूरी है कि वो मुत्तफ़िक़तुल हुदूद अफराद को शामिल हो, और अला सबील शुमूल की क़ैद के ज़रिए आम की तारीफ़ से नकेरे मनफिया को ख़ारिज किया गया है, इसलिए कि नकेरे मनफिया तमाम अफराद को अला सबील शुमूल और बयक वक्त शामिल नहीं होता, बल्कि अला सबीलिल बदलियत यके बादीगरे शामिल होता, एक है तो दूसरा नहीं, दूसरा है तो पहला नहीं। मसलन मा राईतु रजुलन का मतलब ये नहीं है कि मैंने तमाम अफराद रजुल को नहीं देखा, बल्कि ये मतलब है कि किसी मर्द को नहीं देखा, यानी न इसको देखा न उसको देखा, यानी यके बादीगरे से एक एक करके तमाम अफराद रजुल से रुयत की नफ़ी की जाएगी, यानी यके बादीगरे एक एक करके तमाम अफराद रजुल से रुयत की नफ़ी की जाएगी। बस आम के लिए चूँकि तमाम अफराद को बयक वक्त शामिल होना ज़रूरी है, इसलिए आला सबील शुमूल की क़ैद सिर्फ आम की तारीफ़ के लिए मुफीद होगी, और नकेरे मनफिया इस क़ैद के ज़रिए आम की तारीफ़ से खारिज हो जाएगा। अगर कोई एतराज़ करे कि मुसन्निफ़ ने आगे चल कर ख़ुद ये फ़रमाया है कि नकेरे मनफिया आम है और यहाँ नकरे मनफिया को आम की तारीफ़ से खारिज किया गया, तो इसका जवाब यह है कि यहाँ हकीकत आम को बयान करने के लिए तारीफ़ की गई है और नकरे मनफिया का आम होना मजाजी है, अब कोई एतराज़ वाक़ ना होगा। शारह अलैहि रहमा मुल्ला जीवन फरमाते हैं कि मातिन का आम की तारीफ़ में यतनावलू के लफ्ज़ पर इक्तफा करना और इस्तिग़राक का लफ्ज़ ज़िक्र न करना, ये बात अल्लामा फ़ख्रुल इस्लाम के इत्तेबा में है, क्योंकि अल्लामा फ़ख्रुल इस्लाम के नज़दीक आम का अपने तमाम अफराद को अला सबीलिल इस्तिग़राक शामिल होना शर्त नहीं है।
बल्कि आम का अपने तमाम अफराद को शामिल होना काफ़ी है, खा इस्तिग़राक पाया जाए खा ना पाया जाए। फ़ख्रुल इस्लाम के नज़दीक, अल्लामा फ़ख्रुल इस्लाम के नज़दीक आम का अपने तमाम अफराद को अला सबीलिल इस्तिग़राक शामिल होना शर्त नहीं है, बल्कि आम का अपने तमाम अफराद को शामिल होना काफ़ी है, खा इस्तिग़राक पाया जाए खा ना पाया जाए। बस फ़ख्रुल इस्लाम के नज़दीक जमा मुअर्रफ़ और जमा मुनक्कर दोनों आम होंगे, क्योंकि दोनों अफराद को शामिल होते हैं, और साहिब तौज़ीह के नज़दीक आम की तारीफ़ में चूँकि इस्तिग़राक शर्त है, यानी आम का अपने मदलूल के तमाम अफराद को इस्तिग़राक के तौर पर शामिल होना शर्त है, इसलिए आम की तारीफ़ जमा मुअर्रफ़ पर तो सादिक आएगी, क्योंकि जमा मुअर्रफ़ में इस्तिग़राक पाया जाता है। इस तौर पर के जमा मुअर्रफ़ का इतलाक़ एक से लेकर ऊपर तक तमाम अफराद पर होता है, जमा मुअर्रफ़ का इतलाक़ एक से लेकर ऊपर तक तमाम अफराद पर होता है, और वजह उसकी यह है कि जमा का इतलाक तीन और तीन से ऊपर के तमाम अफराद पर होता है, जमा का इतलाक तीन और तीन से ऊपर तमाम ऊपर के तमाम अफराद पर होता है, लेकिन एक और दो पर जमा का इतलाक नहीं होता। मगर जब जमा पर लाम तारीफ दाखिल कर दिया जाता है, अलिफ लाम जब जमा पर दाखिल कर दिया जाता है, तो उसकी जमईयत बातिल हो जाती है और उसका इतलाक एक से लेकर आखिर तक तमाम अफराद पर होता है, और जब जमा मुअर्रफ़ का इतलाक एक से लेकर आखिर तक तमाम अफराद पर होता है तो इसमें इस्तिग़राक पाया गया, और इस्तिग़राक के पाए जाने की वजह से साहिब तौज़ीह के नज़दीक भी जमा मुअर्रफ़ आम की तारीफ में दाखिल हो जाएगा। और रहा जमा मुनक्कर, तो वह आम की तारीफ में दाखिल ना होगा, क्योंकि जमा मुनक्कर अफराद को तो शामिल होता है, लेकिन इसमें तमाम अफराद का इस्तिग़राक नहीं होता। बई तौर के जमा मुनक्कर का इतलाक़, जमा मुनक्कर का इतलाक़ तीन और तीन से ज़ाइद पर होता है, यानी वो जमा जिस पर अलिफ लाम दाखिल नहीं किया गया वो जमा मुनक्कर है, जिसका इतलाक़ तीन और तीन से ज़ाइद पर होता है, लेकिन एक और दो पर नहीं होता। और जब जमा मुनक्कर का इतलाक़ एक और दो पर नहीं होता, जमा मुनक्कर का इतलाक़ तीन और तीन से ज़ाइद पर होता है लेकिन एक और दो पर नहीं होता, और जब जमा मुनक्कर का इतलाक़ एक और दो पर नहीं होता, तो जमा मुनक्कर में इस्तिग़राक ना पाया गया, और जब जमा मुनक्कर में इस्तिग़राक नहीं पाया गया तो वह साहिब तौज़ीह के नज़दीक आम ना होगा, और जमा मुनक्कर ख़ास भी नहीं है, इसलिए कि ख़ास फ़र्दों को शामिल होता है ना कि अफराद को, और जमा मुनक्कर में तीन और तीन से ज़्यादा अफराद होते हैं, गोया जमा मुनक्कर अफराद को शामिल होता है, तो जमा मुनक्कर ना ख़ास है ना आम है। बहरहाल जमा मुनक्कर साहिब तौज़ीह के नज़दीक जब ना ख़ास है और ना आम है, तो ख़ास और आम के दरमियान वास्ता होगा। सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا السلام عليكم لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله